मुझे ईगल बहुत पसंद है बचपन से। ठीक है, एक तो वो उड़ता बहुत ऊपर है ना, बाकी सब लोग अलग लेवल पे उड़ते हैं, वो अलग लेवल पे उड़ते हैं। दूसरा, ईगल फड़फड़ नहीं करता, और ऐसा नहीं है कि वो उड़ नहीं रहा है, वो उड़ भी रहा है, वो तेज भी है, पर उसका एफर्ट कभी भी विजिबल नहीं है। ईगल में ना जो बाज होता है उसमें सब्र बहुत होता है। इसका इस्तेमाल कंपनी में राम गोपाल वर्मा ने कंपनी की ओपनिंग में की। ओके। उसका पहाड़ जैसा सब्र है कि अगर मान लीजिए उसने कोई शिकार देखा तो वो हफ्तों चक्कर काटता है उसके। उसको पता है कि उसको क्या चाहिए और वो लेता है फिर।